एक समय की बात है, एक दादी बहुत गरीब थी और उनके घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं था। उनके पास टॉमी नाम का एक वफादार कुत्ता था जिसे वे बेहद प्यार करती थी। जब टॉमी ने देखा कि दादी भूखी और परेशान है तो वह दौड़ता हुआ जंगल की ओर निकल पड़ा। वहां उसने एक शिकारी को शिकार करते देखा। मौका पाकर टॉमी ने शिकारी की टोकरी से रोटियां उठा ली और तेजी से भाग निकला। टॉमी सीधा दादी के पास पहुंचा और रोटियां उनके सामने रख दी। दादी की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उन्होंने रोटियां प्यार से खाई और टॉमी को गले लगाकर आशीर्वाद दिया। दोस्तों, क्या आपने इस दादी और उनके टॉमी के लिए अभी तक प्यार नहीं दिखाया?